हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में आप सीखेंगे कि आप साउंड सिस्टम किस तरह से सेट करेंगे। दोस्तों मान लीजिए आपका कॉलिंग जो है, यहाँ देखिए जो साउंड का ऑप्शन है, तो इस पे आप जब क्लिक करेंगे तो दो तीन ऑप्शन खुलता है, लेकिन मैं आपको ऐसा ट्रिक बताऊंगा कि आपको अधिक ऑप्शन खुलेगा दोस्तों। और इसके बाद आप इसमें क्या कर सकते हैं कि जो कॉलिंग माइक है, कॉलिंग स्पीकर है, इसका भी आवाज़ बूफर जैसा बढ़ा सकते हैं, काफ़ी इम्प्रूव कर सकते हैं। और नीचे जो साउंड मीडिया क्वालिटी का होता है, मीडिया का जो स्पीकर होता है दोस्तों, उसका भी मतलब कि जो साउंड है बढ़िया से आप इम्प्रूव कर सकते हैं, जो कि बिल्कुल बड़ा साउंड जैसा आपको काफ़ी डाल्बी साउंड सिस्टम आपको सुनाई पड़ेगा। तो वीडियो को स्किप नहीं करना है दोस्तों। सर्वप्रथम आपको करना क्या है कि आप हमारे चैनल पे विजिट करिएगा दोस्तों, और विजिट करने के बाद आपको करना क्या होगा, वीडियो को खोल के देख लेना है दोस्तों। इसके बाद सब्सक्राइब कर देना है। सब्सक्राइब करने के बाद घंटे का बटन आपको दबा देना है, ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करना है, और इसके बाद एक लाइक कर देना है दोस्तों। लाइक करने के बाद एक प्यारा सा आपको कमेंट कर देना है, जैसे थैंक्स आपको लिख देना है। थैंक्स यहाँ लिख देंगे दोस्तों, तो थैंक्स लिख के आपको सेंड कर देना है। और इसके बाद अब आपको क्या करना है कि शेयर भी हमारे वीडियो को कर दीजिएगा दोस्तों, तो आपकी बड़ी अनुकंपा होगी। चलिए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। अब आपको करना क्या है कि यहाँ देखिए दोस्तों, आपको साउंड पे आपको लॉन्ग प्रेस करना है। जैसे आप साउंड पे लॉन्ग प्रेस करेंगे दोस्तों, तो इस तरह का ऑप्शन खुल जाएगा। अब आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ देखिए साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट पर आपको क्लिक करना है। साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट पर जैसे आप क्लिक करेंगे, इक्वलाइजर पे आपको क्लिक करना है। यदि आपका नॉर्मल पे सेट होगा तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सभी बिंदु को आपको ऊपर बढ़ा लेना है दोस्तों। सभी बिंदु को ऊपर बढ़ाने के बाद बारी बारी से सभी बिंदु को आपको ऊपर बढ़ा लेना है। और ऊपर बढ़ाने के बाद आपको क्या करना है कि पूरा आपको ऊपर बढ़ा लेना है। यहाँ कस्टम पे आपको सेट कर देना है। देखिए कस्टम पे ऑटोमेटिक आ चुका है दोस्तों। अब इसके बाद आपको क्या करना है कि आपको बैक चले जाना है दोस्तों। बैक आने के बाद आपको क्या करना होगा, एडाप्ट साउंड पर आपको क्लिक करना है। एडाप्ट साउंड पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो ऑफ होगा, तो यहाँ आपको 60 ईयर ओल्ड पे आपको क्लिक कर देना है। देन आपको सेटिंग पर आपको क्लिक कर देना है। सेटिंग पे जैसे आप क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ क्लियर का है तो अच्छी बात है। यदि आपका सॉफ्ट का होगा तो आपको क्लियर पे आपको कर लेना है दोस्तों। तो आपका जो मतलब कि जो मीडिया साउंड है और इसके जो कॉलिंग साउंड है, यह दोनों आपका इम्प्रूव हो जाएगा दोस्तों। अब एक सेटिंग मैं आपको और बताता हूँ। यहाँ देखिए एडाप्ट साउंड फॉर मीडिया एंड कॉल्स, इस पे आप क्लिक करेंगे तो ओनली आप मीडिया मतलब नीचे का जो सॉन्ग सुनते वगैरह है उसको बढ़ाना चाहते हैं तो उस पर क्लिक कर लें। ओनली कॉल्स, आप कॉल्स का बढ़ाना चाहते हैं तो उस पर कर लें। अदरवाइज आप दोनों का बढ़ाना चाहते हैं तो दोनों पे ही क्लिक रहने दें। तो आई होप कि आपका डाउट क्लियर हो गया होगा दोस्तों। तो वीडियो आपको जरा सा भी इंटरेस्टिंग लगा हो, हेल्पफुल लगा हो, नॉलेजेबल लगा हो, तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। धन्यवाद।